ट्रैक्टर कैसे बदलते हैं इसके नियम पहले मेरे चैनल को फॉलो कर लो, लाइक करो, वाले ऑप्शन पे वाले बटन को दबाने के बाद नीचे आ जाना। तो फिर आपको मेरे ट्रैक्टर मिलेंगे। ट्रैक्टर मैं अपना पहला ट्रैक्टर ला लेता हूँ। जिस वाले ट्रैक्टर ला लेते हैं मेरे पास आपको कैसे करना है। ट्रैक्टर वाले बटन को दबाने के बाद में इससे टायर बदलना है। इससे टायर बदल जाने देखो अदल आगे वाले का टायर बदले और वाले बटन पे आने वाला बटन दबाना है। आपको कमरे जला जाना, फिर आपको ऊपर करना है, ऊपर ऊपर ऊपर। फिर आपको यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम मिलेगा। देखो कोई सा भी ला सकता हूँ देखो। और देखो हम वो भी कर सकते हैं, आगे का बम्पर भी बदल सकते हैं, सिंगल बेबी ला सकते हैं, फुल मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, सिंगल टायर भी डबल कर सकते हैं। ज़्यादा अब मेरे जो ब्लॉग नहीं तो खत्म होता है तो कर लेने ब्लॉग बाय।